देखिए, बसंत के मौसम में जैसे ही गांव वाला देवदार के पेड़ पर हल्का सा कट लगाता है तो सुनहरी पराग के कण झरते हैं। इन्हें ही कहते हैं पाइन पोलिन। गांव वाला इन्हें रगड़कर और छानकर नरम हल्के पीले रंग का पराग तैयार करता है। दूसरी ओर लाल राजमा रात भर भिगोया जाता है, फिर धीमी आंच पर उबालकर नरम और गाढ़ा पेस्ट बना लिया जाता है। इस पेस्ट को सांचे में दबाकर एक ठोस परत बनाई जाती है। इसके ऊपर पाइन पोलिन का घोल, पानी और हल्की सी चीनी मिलाकर डाला जाता है। धीरे धीरे ये जमकर सुनहरी परत बना लेता है। जब तैयार होता है तो ऊपर से शहद और ओस्मेंथस की परत सजाई जाती है, नरम हल्का चबाने लायक। यह पाइन पोलिन केक बसंत के मौसम की मशहूर और अनोखी डिश है। तरीका पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें।